क्या बात है राजा? करे तू इंस्टाग्राम चलावेली का? हाँ हो मोरे राजा, बड़ा आवेला मजा। कमीनी, तू ये सब छोड़ दे। ऐसे कैसे मैं इंस्टाग्राम छोड़ दूं राजा? अभी टाइम है जाने मन, तू होश में आ जा। इसमें क्या है बुराई, आप ही बताओ ना। देखो पूरे गांव में मेरी नाक तुम कटावो ना। अरे राजा जी, इसमें पैसा बहुत मिलता है। तेरी वीडियो से कितनों का नियत बिगड़ता है। जो जैसा सोचता है सोचे, उसमें मैं क्या करूं। तू इंस्टाग्राम पे वीडियो बनावल बंद करूं। देखा राजा, एमे फिल्टर बहुत कमाल के हा। हाई वीडियो तो सारे टिल्ठुआ के माल कहो। मान जाए राजा, हमके वीडियो तू बना